आखिर इस्लाम में छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने को क्यों कहा गया है? साइंटिस्ट ने जब इस पर रिसर्च की तो एक हैरत अंगेज रिजल्ट सामने आया, समझे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस के मुताबिक छींकने वाले को अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए और सुनने वाले को या रकमल्लाह। छींक एक मामूली चीज़ नहीं है बल्कि अल्लाह की एक बड़ी नेमत है। जब हम छींकते हैं तो हमारा दिल एक सेकंड के लिए रुक जाता है और फिर दोबारा धड़कने लगता है। यही वजह है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह कहकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। मेडिकल साइंस भी मानता है कि छींकना जो है हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है। एक छींक में लगभग जो है 1 लाख जर्म